नमस्ते दोस्तों। तो चलिए चालू करते हैं हमारी आज की टेक न्यूज़। तो हमारी पहली न्यूज़ 4G को लेके है, जो कि आज रिलीज़ हो चुकी है। नेक्स्ट न्यूज़ सैमसंग की तरफ से। सैमसंग एप्पल को टक्कर देने के लिए अपना एक्जीनोस प्रोसेसर लाने वाला है, जो कि एप्पल के A14 बायोनिक चिपसेट को टक्कर देगी। हमारी नेक्स्ट न्यूज़ रेडमी नोट 10 को लेके, जो कि मार्च में लॉन्च हो सकता है। अगली न्यूज़ रियलमी को लेके। रियलमी अपना ट्रिमर और हेयर ड्रायर बहुत ही जल्द लॉन्च करने वाला है इसी फरवरी में, और उन्हीं के साथ रियलमी X7 सीरीज़ भी लॉन्च हो सकती है। नेक्स्ट न्यूज़ फोल्डेबल फ़ोन्स को लेके है, जो कि बहुत सारी कंपनियां 2021 में लॉन्च करने वाली है। नेक्स्ट न्यूज़ रियलमी को लेके है। रियलमी का रेस मार्च के फर्स्ट वीक पे ही लॉन्च हो सकता है। नेक्स्ट न्यूज़ रेडमी K40 को लेके, जिसका कि बॉक्स लीक हो चुका है। नेक्स्ट न्यूज़ सोनी को लेके। सोनी अपना कॉम्पैक्ट फ़ोन बहुत ही जल्द लॉन्च करने वाला है, आईफोन SE की तरह। नेक्स्ट न्यूज़ वन प्लस 9 के बारे में, जो कि बोला जा रहा है मार्च में लॉन्च हो सकता है। तो हमारी नेक्स्ट न्यूज़ सैमसंग के बारे में है। सैमसंग अपना A72 बहुत ही जल्द लॉन्च करने वाला है।